हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम बैक टू द यूट्यूब चैनल। और सुबह के बज गए हैं 6 बजे, दिन है 26 अप्रैल। और आज का हम ब्लॉग करने वाले हैं कहाँ का, उसका वो जो पीछे झील दिख रही है छोटी सी। विल ट्राई टू गो ओवर देयर, देखते हैं वहाँ पे जाके कैसा लगेगा। सो स्टे ट्यून्ड। To the sea for a getaway, car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. आज जाने वाले हैं इसमें, अपनी बाइक को छोड़ के इस पे जाएंगे आज। Moving away, can't कसूता रास्ता है, पता नहीं कहाँ से कहाँ पे निकलेंगे, पर कहीं ना कहीं तो पहुँच ही जाएंगे। मारना पड़ेगा पाने चढ़ाई का रास्ता। कसूता ही रास्ता है। ये देखो कैसे भूल भुलैया रास्ता है बिल्कुल जाने का, कैसे पहुंचा जाएगा देखेंगे। ये है भाई जो ऊपर से हमारी छत से दिखती थी गोपनपल्ली की लेक। एक नंबर की जगह है, यहाँ पे बैठे रहें तो मज़ा सा आ जाए। ये दूर जो दिख रही है ये विप्रो टेक्नोलॉजी, यहाँ से तो खैर पास ही है। बड़ी मुश्किल से उबड़ खाबड़ रास्ते से होके आए हैं इस सफ़र तक। बहुत ही ज़्यादा शांति है यहाँ पे। बड़ी मुश्किल तो आया भाई, उबड़ खाबड़ रास्ते थे, पर जितनी मुश्किल हुई उतना मज़ा भी आ रहा है यहाँ पे आके। जीजा आ रहा है जल्दी। ठीक है फिर, थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो, बाय बाय। प्लीज़ डू लाइक द वीडियो as it takes lot of efforts to make these videos. चलो फिर मार दो रस्सा हट गए।